हेलो दोस्तों, वेलकम है चैनल टेक स्टार्ट फंक्शन में। आज की वीडियो करेंगे आपके मोबाइल में आवाज़ चली गई यहाँ से, या मोबाइल में कोई ऐप इंस्टॉल कर लिया या कोई सॉफ्टवेयर अपडेट कर दिया है या मोबाइल अपडेट कर, जिसके वजह से आपके मोबाइल की आवाज़ चली गई। तो आज की वीडियो हम ये करेंगे कैसे अपने मोबाइल की आवाज़ पहले की तरीके वापस ला सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लिया एंड बेल आइकन दबा लें। जैसे कि देख सकते हैं आपको जो डू नॉट डिस्टर्ब देखिए हैं, और साइड में आप जैसे देख सकते हैं यहाँ पर ये बटन देख लें कि आपकी आवाज़ जो है फुल हो। अगर मान लीजिए लो हो गई और आपने इसे साउंड को प्ले किया जिसकी वजह से आपकी क्या होता है आवाज़ नहीं आती, तो इस चीज़ को ध्यान रखें, ये चीज़ जो है फुल कर लें। जैसे इस तरह की आवाज़ फुल रखें। यहाँ पर जैसे क्लिक वगैरह करेंगे आप, यहाँ से क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दे देते हैं रिंगटोन यानी और मीडिया नोटिफिकेशन। ये चीज़ ध्यान रखें कि इस चीज़ों को जो है फुल रखें। अगर ये फुल होंगी तभी मोबाइल में आपकी आवाज़ आएगी, ये देख सकते हैं। और दूसरी चीज़ ये कि आप सेटिंग में भी जाकर देख सकते हैं, चेक कर सकते हैं कहीं आपका मोबाइल वाइब्रेशन पे ना लगा हो, जिसे आप देख सकते हैं। यहाँ पर जाएंगे और यहाँ पर जाने के बाद अगर आपका मोबाइल इस पर लगा मूड पे, तो इससे क्या होता है आपकी कॉल वगैरह आएगी या साउंड प्ले करेंगे तो आवाज़ नहीं आएगी। तो ज़रूर चेक कर लें कहीं आपको मोबाइल मूड पे नहीं लगा है। अगर मूड पे लगा होगा तो भी आपको मोबाइल में आवाज़ नहीं आएगी, इसलिए वाइब्रेशन पे लगा होगा तब भी आपको मोबाइल में आवाज़ नहीं आएगी। इसको चेक कर लें एक बार कि आप मोबाइल साउंड पे लगा हो। जब साउंड पे लगा होगा तभी आपको मोबाइल पे आवाज़ आएगी, वरना नहीं आएगी। ये चीज़ जरूर चेक कर लें कि आपका मोबाइल साउंड पे लगा हो। और दूसरी चीज़ ये है कि जो है आप एक बार और चेक कर लें ये चीज़ कि आप मोबाइल में डू नॉट डिस्टर्ब ना लगाओ। जैसे देखते हैं यहाँ डू नॉट डिस्टर्ब आप सर्च कर लेंगे तो ईजिली आपको मिल जाएगा। यहाँ पे या फिर आप जो है यहाँ पर जैसे आएंगे नीचे करेंगे, आप यहाँ पर देख सकते हैं डू नॉट डिस्टर्ब लिखा है। आप यहाँ से भी कर सकते हैं। उसको लगाया ऑन है इसका, अगर आप मोबाइल में तो इसको ऑफ़ कर दें, ऑफ कर लेते हैं। और आपको यहाँ नहीं मिलता डू नॉट डिस्टर्ब तो आप सेटिंग में भी जा सकते हैं। सेटिंग में जाएंगे और यहाँ सर्च करेंगे जैसे डू नॉट डिस्टर्ब दे देते हैं, क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं इस तरीके के यहाँ लिखा हुआ डू नॉट डिस्टर्ब। अगर ये ऑन है तो इसको ऑफ़ कर दें, इस तरीके से आपको मिल जाएगा। अगर आपको यहाँ नहीं मिल रहा है यहाँ भी जाके देख सकते हैं। यहाँ आप इस पर आएंगे, नोटिफिकेशन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं डू नॉट डिस्टर्ब लिखा है। अगर ऑन है तो इसको ऑफ़ कर लें। बेसिक चीज़ें इस तरीके से आप कर सकते हैं। मोबाइल सेटिंग रीसेट की बात करें, जैसे सेटिंग ओपन करेंगे आप, सेटिंग ओपन करने के बाद नीचे आप स्क्रॉल करेंगे। जैसे नीचे स्क्रॉल करने के बाद आप आएंगे जनरल मैनेजमेंट, उस पर क्लिक करेंगे। जनरल मैनेजमेंट पर क्लिक करने के बाद अब आपको रीसेट पे क्लिक करना होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं अलग अलग तरह की सेटिंग रीसेट आ गई है। जो आप रीसेट करना चाहें वो कर सकते हैं, लेकिन हमें बेसिक चीज़ रीसेट करना है। जैसे कि हमें रीसेट सेटिंग पे क्लिक करना है। अगर आपके मोबाइल की सेटिंग रीसेट करेंगे तो क्या होगा, जो आपके मोबाइल में जो सेटिंग है वो चली जाएगी। यानी कि आपके मोबाइल में हॉटस्पॉट वगैरह का जो कोड वगैरह अपने पासवर्ड डाला होगा वो आपको फिर से डालना होगा। किसी वाईफाई का आपने कनेक्ट किया होगा तो वो भी रीसेट हो जाएगा। यानी आपकी पूरी तरीके से मोबाइल की जो सेटिंग होती है वो रीसेट हो जाएगी। आप याद रखें, इसको करने से पहले आपको पहले रीसेट सेटिंग कर लेना होगा। यहाँ इस पर क्लिक करेंगे और रीसेट पर क्लिक करेंगे तो आप मोबाइल जो है ऑफ होके ऑन होगा। आपके मोबाइल में ये जो साउंड की प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। क्या होता है अक्सर कोई सेटिंग आप ऐसी कर लेते हैं या फिर कोई ऐप इंस्टॉल कर लेते हैं जिसके हिसाब आपके मोबाइल की जो सेटिंग होती है वो ख़राब रहती है और आपके मोबाइल में इस साउंड की प्रॉब्लम होने लगती है। तो आप इस बार सेटिंग रीसेट करके देखें, आपके मोबाइल की आवाज़ आ जाएगी। अगर आपके मोबाइल की सेटिंग फिर भी आपके मोबाइल में ये चीज़ साउंड प्रॉब्लम फिर भी आती है तो एक बार आप जो फैक्ट्री रीसेट कर लें, यानी आपको मोबाइल की जो पूरा तरीके से फॉरवर्ड कर दें, यानी जो आपके मोबाइल में डाटा है वो सब चले जाएगा। और इसको करने से पहले क्या करना होगा आपको कि मोबाइल का अपना जो डाटा वगैरह है कि मेमोरी में या कहीं आप ट्रांसफ़र कर लें, जिससे आपका मोबाइल डाटा सेफ रहे और जो है आपका मोबाइल डाटा ना जाए। मोबाइल फॉरवर्ड करने के बाद भी अगर आपको मोबाइल में ये चीज़ दिक्कत आती साउंड की तो हो सकता हो आपको साउंड प्रॉब्लम को ही हो। आप सर्विस सेंटर में जाके आप उसको सही करा सकते हैं साउंड प्रॉब्लम को। लेकिन आपने जो बेसिक चीज़ें बताई हैं एक बार आप वो ट्राई करें, हो सकता है आपको जो मोबाइल में सेटिंग प्रॉब्लम होगी जिसकी वजह से आप मोबाइल में आवाज़ चली जाती है। क्योंकि अक्सर मेरे मोबाइल में भी ये प्रॉब्लम आ जाती है जिसकी वजह से मोबाइल में आवाज़ नहीं आती। जैसे मैंने बताया यहाँ पर कोई आप जो है एयरफोन लगाता हूँ जो सो नहीं लगती, जिसकी वजह से आपके मोबाइल में आवाज़ नहीं आती। तो इस चीज़ें बेसिक चीज़ें आप करके जरूर देखें। और अगर जैसे मैंने बताया सेटिंग रीसेट कर सकते हैं। अगर आपको जो है मोबाइल ही फॉरवर्ड करना है कर सकते हैं। अगर आपको डाटा स्टोर करने की कोई चीज़ है जिससे आप मोबाइल में मेमोरी वगैरह सेव कर सकते हैं। एक बार मोबाइल अगर सेटिंग रीसेट करने के बावजूद नहीं आता है तब आप ये फैक्ट्री डाटा रीसेट कर सकते हैं। ये याद रखें, अगर आप इसको करेंगे तो आप मोबाइल का डाटा सारा चला जाएगा और मोबाइल में जो भी चीज़ आपकी सेटिंग वगैरह और फोटो वगैरह वीडियो वगैरह आपको जो पर्सनल चीज़ें पड़ी हैं वो सब चीज़ें चली जाएंगी। तो ये चीज़ का ध्यान रखें आप।
तो इसको करने से पहले एक बार अपने डाटा को सेव कर लें किसी मेमोरी में या कहीं ट्रांसफ़र कर लें। लेकिन अक्सर हमने देखा है कि इस सेटिंग में ये चीज़ की प्रॉब्लम आती है, तो मैं सेटिंग रीसेट करता हूँ जिससे मेरे मोबाइल साउंड प्रॉब्लम सॉल्व भी आती है। तो आप भी एक बार सेटिंग रीसेट करके ज़रूर देखें। तो आप मोबाइल फ़ोन अगर कोई ऐप की होगी सेटिंग वगैरह की, कोई अगर आपने ऐप इंस्टॉल किया होगा या कोई ऐसी छोटी मोटी प्रॉब्लम होगी, एरर वगैरह होगा कोई सेटिंग का, तो ये ठीक हो जाएगा। क्योंकि अक्सर मैंने भी किया है, ठीक हो जाता है। तो इस प्रकार आप भी कर सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगी लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें एंड कमेंट करें, और कमेंट करके जरूर बताएं कि आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हुई कि नहीं हुई।